देखें गाइस, ये हो गई है सख्त। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये देखें क्या हाल है आपके। ये मैंने इतनी मुश्किल से बनाए थे। ये थी रियूज सीमेंट ना, लेकिन ये ज़्यादा पानी डल गया इसमें, इसलिए ज़्यादा ये थोड़ा सी हार्ड हो गई। अब हम इसको इससे तोड़ते हैं, ठीक है। इससे भी नहीं टूट रही है, तो पत्थर ही हो गई है। अब बड़े से तोड़ेंगे। देखेंगे क्रम्बलिंग करके अगर होती है तो करेंगे इसको क्रम्बलिंग, वरना तो खराब हो जाएगा। अब हम इसको आहिस्ता आहिस्ता तोड़ेंगे। सुनाए आपके क्या हाल है। ये थोड़ा सा भी नहीं हो रहा कि हम इसको थोड़ी क्रम्बलिंग कर लें, थोड़ा सा कुछ करें, लेकिन चलें कोई नहीं, हम इसको तोड़ते रहेंगे। और सुनाए मौसम कैसा है आजकल। मौसम बेहतर है कुछ 2 दिन से, फिर बादल है। और थोड़े से तो लग रहा है कि ये हार्ड है, लेकिन ये हार्ड ही है। मैंने कहा चले आज आपसे, ये अगर हार्ड हो गए तो फिर कुछ तो गपशप कर लेंगे, वरना इसकी क्रम्बलिंग कर लेंगे। लेकिन लगता है कि इसकी क्रम्बलिंग नहीं हो सकती, इसको हम ऐसे ही तोड़ेंगे। हम इसको शिफ्ट भी करेंगे। और हेल्प तो मेरी आपने कमेंट्स में पूछा था मुझसे कि आप मुझे बताएं कि कोई हेल्प करता है। यार हेल्प तो मुश्किल ही है, क्योंकि बच्चे कॉलेज जाते हैं, आके सेकंड टाइम थोड़ा सा हेल्प हो जाती है। हस्बैंड की मेरी एक जॉब है, वो जब जॉब से आते हैं तो वो अपना कोई सेकंड ओपिनियन के लिए इधर उधर निकल जाते हैं, कोई जॉब के सिलसिले में। आजकल उनका दफ्तर वफ्तर बन रहा है, तो हेल्प मेरी कोई इतनी ख़ास नहीं होती। मैं अकेली ही हूँ इस काम में, बस आप लोग हैं, लेकिन आप लोग ही हैं मेरे साथ जो मुझे सुनते हैं, देखते हैं मेरी क्रम्बलिंग को, स्मैशिंग को, मेरे ब्लॉग को। बस यही करते रहिएगा आप, इंशाल्लाह किसी मुकाम तक पहुँच ही जाएंगे हम भी, क्योंकि अल्लाह ताला मेहनत ज़ाया नहीं करता। मेहनत अल्लाह बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करते। हम इसी को रियूज़ को दोबारा से सेट कर लेंगे। तो लेकिन अभी तो ये मैं आपको शिफ्ट भी करके दिखाऊंगी इसको। इतनी सख्त तो नहीं लग रही, लेकिन हाथ से नहीं तोड़ी जा रही। सोच रही हूँ लाइव आऊँ, लेकिन लाइव
सेकंड टाइम बहुत थक जाती हूँ मैं, तो कोशिश भी है लाइव आने की। देखो चलो एक दो दिन मैं आपको बताऊँगी क्या करना है। अभी हमने कर ली है सारी की सारी मोटी मोटी। अब हम इसको शिफ्ट करेंगे, इधर करते जाएंगे और सिर्फ इसको करते जाएंगे हम। इसीलिए मैं आपको थोड़ा थोड़ा दिखा दूँ। ऐसे ही हम इसको करते जाएंगे। और डंडा ज़्यादा अच्छा है क्योंकि हथौड़ी बहुत भारी है। देखिए इस तरह करते हैं, इसको सारे को इधर कर लेंगे। तो काम करना होता है रोज़ में। चले मैं आप मिलती हूँ थोड़ी देर बाद, मैं सारा शिफ्ट कर लूँ फिर आपसे मिलती हूँ, ठीक है। देखिए मैं दोबारा से आपके पास आ गई। हमने सब सारी सीमेंट ऐसे कर करके अभी काफ़ी सी पड़ी है क्योंकि ये है ही काफ़ी सारी। मैंने कहा चलें आपसे बता के फिर अल्लाह हाफिज़ बोलें। ये मैंने सारी इसी तरह कर करके ये देखिए कितनी सारी कर ली है और काफ़ी सारी पड़ी हुई है अभी, लेकिन ये सब इसी तरह होगा। तो इसी तरह इसका हल निकाला जाएगा, वरना तो मेहनत के बगैर कोई फ़ायदा नहीं है, इसका ज़ाया हो जाएगी। ठीक है चलें ठीक है, फिर अपना ख्याल रखिएगा और इस वीडियो पे मेरे व्यूज़ आने चाहिए इंशाल्लाह। ये देखें अब हमने इसको छान लिया और छानने के बाद हमारे पास ये तैयार हो गई। ठीक है मैं आपको इसको सिर्फ करके भी दिखाती हूँ, थोड़ा सा मज़ा आएगा आपको। देखिए चलिए ठीक है, अपना रखिएगा ख्याल और मेरे चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब और फिर अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह, अपना ख्याल रखिएगा।